तो आज हम बात करेंगे कि कॉन्ट्रैक्टर से हमिंग की साउंड क्यों आती है। देखिए, आप में से बहुत से लोगों ने मुझे पिछली वीडियोस में कमेंट करके पूछा था कि सर इलेक्ट्रिकल कॉन्ट्रैक्टर से हमिंग की साउंड आना का कारण क्या है और इनका सोल्यूशन हम किस प्रकार से करें कि हमिंग की साउंड आना बंद हो जाए। तो फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले और इस वीडियो को पूरा देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए, जिससे कि आपको इलेक्ट्रिकल की वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो चलिए लौट कर चलते हैं अपनी आज के जो वीडियो ट्यूटोरियल टॉपिक है, हमिंग कॉन्ट्रैक्टर की हमिंग साउंड क्यों होती है। तो इसके विशेष रूप से 3 कारण के ऊपर हम बात करेंगे। सबसे पहला जो है वह हमारा लो कंट्रोल वोल्टेज सप्लाई। देखिए, जो आपका चाहे वो डॉल स्टार्टर हो या स्टार डेल्टा स्टार्टर, कोई भी स्टार्टर हो, हर किसी स्टार्टर में कंट्रोल वोल्टेज सप्लाई तो चाहिए होती है। अब अगर आपकी वोल्टेज सप्लाई कम हो गई, किसी भी कारण से आपके कॉन्ट्रैक्टर को अगर लो वोल्टेज सप्लाई मिल रही है, तो वह हमिंग करेगा ही करेगा। ठीक है, देखिए, माना कि आपका कॉन्ट्रैक्टर की जो कॉइल है, कॉइल की जो रेटिंग है, कॉइल की जो रेटिंग वोल्टेज सप्लाई है वह है 230 वोल्टेज। अगर इस कॉन्ट्रैक्टर की कॉइल को 200 वोल्टेज से भी कम वोल्टेज मिलने लगेगा, तो ये जो कॉन्ट्रैक्टर है वह हमिंग की साउंड करेगा। टोटल मिला के कॉन्ट्रैक्टर की कॉइल वोल्टेज सप्लाई के बराबर ही आप उसको सप्लाई दीजिए। अगर 230 की है तो 200 दे दीजिए, 210 दे दीजिए, चल जाएगा, लेकिन उससे ज़्यादा कम होगी तो ये हमिंग की साउंड करेगा। क्लियर। अब बात करते हैं अपने सेकंड टॉपिक। सेकंड जो कॉज है, कारण है, वो है आर्मेचर आयरन कोर इज़ नॉट क्लीन एंड लूज। जो आपका कॉन्ट्रैक्टर का आर्मेचर होता है, आयरन कोर होती है, अगर वह क्लीन नहीं है या वह लूज है, तब भी कॉन्ट्रैक्टर से हमिंग की साउंड आएगी। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इसके कॉन्ट्रैक्टर का जो आर्मेचर है इसको निकाल लीजिए। निकालने के बाद आपको क्या करना है, क्लीन करना है। आप एमरिंग पेपर से क्लीन कर सकते हैं, या फिर आपके पास कोई और साफ़ करने का कुछ है तो उससे साफ़ कर सकते हैं। टोटल मिला के ये अच्छी तरीके से साफ़ होना चाहिए, और सबसे बढ़िया रहता है एमरिंग पेपर। और दूसरी चीज़, अगर ये लूज़ हो गया है तो इसको प्रॉपर फिक्स करिए, और इतना करने के बाद आप दोबारा से कॉन्ट्रैक्टर में इसको फिक्स करिए। फिक्स करने के बाद अगर आपकी साउंड बंद हो गई तो वेल एंड गुड, अगर नहीं हुई है तो इसके तीसरे पॉइंट पर जाइए। तीसरा पॉइंट क्या होता है, कॉइल इंसुलेशन वीक। अगर इसकी जो कॉइल है, कॉइल का इंसुलेशन वीक हो गया है, कमज़ोर हो गई है इसकी कॉइल, तो भी आपकी कॉन्ट्रैक्टर जो होता है वह हमिंग की साउंड करेगा ही करेगा। कैसे पता करेंगे कि आपकी कॉइल इंसुलेशन वीक हो गया है? जैसे कि आपकी ये कॉइल है, ये कॉइल है, ये है आपकी 200 ओम रेजिस्टेंस की कॉइल है। मान लेते हैं 200 ओम रेजिस्टेंस की कॉइल है। आपने मल्टीमीटर को सेट करिए आप रेजिस्टेंस पॉइंट पर। रेजिस्टेंस पॉइंट पर आप मल्टीमीटर की नोब को सेट करिए। अगर आपकी जो वैल्यू है वह 150 ओम दे रहा है, फिर 200 ओम दे रहा है, फिर 700 ओम दे रहा है, और ये क्या है, इसी तरीके से वेरी कर रहा है, तो आपकी कॉइल जो है वह ख़राब है। अगर आपकी कॉइल वोल्टेज, कॉइल रेजिस्टेंस 150 ओम, फिर मानना कि 180 ओम, या फिर 200 ओम, फिर दोबारा से 150 ओम, या मतलब कि घूम कर वेरी करके अगर किसी भी वैल्यू पर फिक्स हो जाता है तो आपकी कॉइल सही है। मतलब कि वेरी नहीं करते रहना चाहिए। वेरी कर भी रहा है तो एक वैल्यू पर आकर अगर वो फिक्स हो गया कौन रेजिस्टेंस, तो इसका मतलब आपकी कॉइल ठीक है। आप उसको फिक्स करिए, वह चल जाएगा, और ख़राब है तो चेंज कर दीजिए। तो उम्मीद करता हूं कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरीके की इलेक्ट्रिकल की वीडियोस को देखने के लिए। धन्यवाद। जय हिंद।